नमस्कार, न्यूज 11 में स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ सुनीता राय शर्मा। और सबसे पहले बात बजट सेशन की। आज से पार्लियामेंट का बजट सेशन शुरू हो रहा है। बजट सत्र के हंगामेदार होने के पूरे आसार हैं। बता दें कि सरकार के साथ विपक्ष ने भी सेशन की पूरी तैयारी कर ली है। विपक्षी दल जाट आरक्षण, जेएनयू विवाद, रोहित वेमुला और पठानकोट आतंकी हमले मामले को लेकर सरकार को घेरने की कोशिश कर सकते हैं। हालांकि सरकार ने कहा है कि वो सभी मुद्दों पर चर्चा के लिए तैयार है। और ये सीधी तस्वीरें आप देख सकते हैं, बजट सेशन शुरू होता हुआ कई अहम मुद्दे जिस पर विपक्षी दल सरकार को घेरने की तैयारी में है। लगातार पिछले कई महीनों से सियासी पारा गर्म है, चाहे वो रोहित वेमुला का मामला हो, पठानकोट आतंकी हमला मामला हो या जेएनयू विवाद और जाट आरक्षण जैसे ताजा मामले। और ये तस्वीरें आप देख सकते हैं, सीधी तस्वीरें। राष्ट्रपति अपने अभिभाषण के लिए संसद पहुंचे हैं और इस अभिभाषण के साथ ही बजट सत्र शुरू हो जाएगा। तो ये सीधी तस्वीरें संसद की। बता दें कि राष्ट्रपति अपने अभिभाषण के लिए मौजूद हैं। उनका अभिभाषण अब शुरू हो रहा है और इसके साथ ही बजट सत्र भी शुरू। रिन्यूअल एंड ग्रोथ। आई वेलकम यू ऑल टू द जॉइंट सिटिंग ऑफ द टू हाउसेस ऑफ द पार्लियामेंट। आई एम कॉन्फिडेंट दैट योर डेलिबरेशंस विल लीव अप टू द ट्रस्ट रिपोज्ड इन अस बाय आवर फेलो सिटीजंस। And going forth, we will all be partners in the progress and development of our great country. During my address to the joint sitting last year, I had outlined the visionary initiatives undertaken by my government towards building an India that strides into the future with confidence. A strong and forward-looking India that places within the reach of its people the opportunities and development promised by our Constitution. The development philosophy is captured in Sabka Saath Sabka Vikas, the fundamental tenet which guides my government. Dindayal Upadhyay spoke of Ekatma Manvata Darshan, which envisages Antodaya, where the empowering ray of opportunity reach the last person. This principle guides all the programs of my government. My government in particular is focused on garibon ki unnati, kisanon ki samriddhi and yuvaon ko rozgar. Honorable members, the overriding goal of my government is poverty eradication. Gandhiji said, and I quote, "Poverty is the worst form of violence," unquote. The essence of progress lies in bringing sense of fulfillment to the poor and the deprived, the marginalized and vulnerable sections of the society.
The poorest of the poor are entitled to the first charge on the nation's resources. Removing the scourge of poverty and destitution is our most sacred responsibility. My government is pledged to making this goal possible through financial inclusion and social security, the two wings on which human aspiration takes flight. To this end, my government has placed great emphasis on food security, housing for all, and subsidies to reach those who need them the most when they need them the most. Last year, I had spoken of the ambitious Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana. Today, I am proud to say that it is the world's most successful financial inclusion programs. Under the program, out of over 21 crore accounts opened, 15 crore accounts are operational with an aggregate deposit of over rupees 32,000 crores. The program has gone beyond mere opening of bank accounts to becoming a platform for poverty eradication by offering basic financial services and security to the poor. To universalize social security, my government has launched three new insurance and pension schemes, namely the Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana, the Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima. देश के राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी अभिभाषण देते हुए और इसी के साथ बजट सत्र की शुरुआत आज से हो जाएगी। बेहद हंगामेदार इस सत्र के रहने के आसार, क्योंकि कई ऐसे ज्वलंत मुद्दे हैं जिसको लेकर विपक्ष सरकार को घेरने की कोशिश करेगी और इन तमाम कोशिशों के बीच सरकार की कोशिश कई अहम बिलों को पास करवाने की। चलिए अब आगे बढ़ेंगे और बात राज्य सरकार की। सीएम राजे की अध्यक्षता में आज अब कुछ ही देर में कैबिनेट की एक अहम बैठक होगी। कैबिनेट बैठक में विधानसभा सत्र के दौरान लाए जाने वाले विधेयकों को मंजूरी, विधानसभा के कामकाज और बजट को लेकर चर्चा होगी। प्राइवेट यूनिवर्सिटी पर नियंत्रण के लिए नियामक आयोग के गठन पर कैबिनेट की मंजूरी मिल सकती है। वहीं रिसर्जेंट राजस्थान के तहत नए निवेश प्रस्तावों को भी कैबिनेट की मंजूरी दी जाएगी। कैबिनेट के बाद मंत्रिपरिषद की बैठक होगी। मंत्रिपरिषद की बैठक में जल स्वावलंबन अभियान की समीक्षा की जा सकती है। आपको बता दें कि अब से कुछ ही देर में कैबिनेट की बैठक शुरू होने वाली है। कई अहम मुद्दे जिस पर इस दौरान बातचीत होगी, चर्चा होगी और मंजूरी भी मिल सकती है, खासतौर पर आने वाले बजट को लेकर चर्चा। इसके अलावा जो भी विधेयक विधानसभा सत्र में लाए जाने हैं उनको मंजूरी, विधानसभा का कामकाज कैसा हो, किस तरीके से सरकार की रणनीति हो और इन तमाम मुद्दों पर चर्चा के साथ ही प्राइवेट यूनिवर्सिटी पर नियंत्रण के लिए नियामक आयोग के गठन पर भी आज कैबिनेट की मुहर लग सकती है। इसके साथ ही रिसर्जेंट राजस्थान पर भी होगी चर्चा और उसके बाद मंत्रिपरिषद की बैठक। जानकारी लेंगे जी मीडिया संवाददाता सचिन शर्मा से। सचिन, कितनी देर में बैठक शुरू हो रही है कैबिनेट की और क्या कुछ खास होगा इस बैठक में? देखिए, जो कैबिनेट की बैठक का समय था वो 10:30 बजे था, लेकिन बैठक फिलहाल अभी तक शुरू नहीं हुई और जो सूचना निकल के सामने आ रही है कि तकरीबन 11:30 बजे तक की बैठक शुरू हो जाएगी। मुख्यमंत्री के पहुंचने का फिलहाल इंतजार किया जा रहा है, सभी मंत्री पहुंच चुके हैं और जैसे ही मुख्यमंत्री पहुंचेगी उसके बाद कैबिनेट की बैठक शुरू हो जाएगी। और जहां तक बैठक का जो मुख्य विषय है वो है राजस्थान को लेकर जितने भी एमओयू हुए थे उन्हें एग्जीक्यूट करने के लिए, उन्हें धरातल पर उतारने के लिए विभागों ने क्या कामकाज किया को लेकर आज मुख्य रूप से चर्चा होनी है। इसके साथ ही जो आगामी विधानसभा सत्र है जिसमें राजस्थान का बजट भी पेश होगा।
तो एक तरीके से एक आखिरी पहल कह सकते हैं बजट सत्र के शुरू होने के पहले इस बैठक के जरिए पूरे तरीके से रोड मैप पर चर्चा हो जाएगी और उसके बाद होगी मंत्रिपरिषद की बैठक। शुक्रिया आपका सचिन। इधर बीजेपी विधायक कैलाश चौधरी के राहुल गांधी पर दिए गए बयान के मामले में आज कांग्रेस विरोध दर्ज करवाएगी। बता दें कि पार्टी के बड़े नेता आज इस संबंध में राज्यपाल कल्याण सिंह से मिलकर शिकायत करेंगे। इस मुलाकात के लिए पीसीसी चीफ सचिन पायलट और पार्टी के सभी पूर्व पीसीसी चीफ राज्यपाल हाउस जाएंगे। ये लोग राज्यपाल से बीजेपी विधायक कैलाश चौधरी के बयान को लेकर उन पर कार्रवाई की मांग करेंगे। आपको बता दें कि बीजेपी विधायक कैलाश चौधरी ने राहुल गांधी को देशद्रोही बता दिया था। इसके बाद से कांग्रेस ने ऐसा राहुल गांधी जो इन लोगों के बीच में जो जहां पर भारत माता के मुर्दाबाद के नारे लगते हो और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगते हैं उनके कार्यक्रम में जाकर अगर खड़े होते हैं ऐसे देश के, मैं कहता हूं राहुल गांधी जैसे लोग जिसको ये सब कांग्रेस के लोग राजकुमार कहते हैं, मैं तो कहता हूं ये देश का द्रोही है, देश का गद्दार है। ऐसे देशद्रोही को फांसी पर होना चाहिए, देशद्रोही को सजा होनी चाहिए और गोली शूट कर देना चाहिए। इधर दूसरी तरफ बीजेपी ने भी जेएनयू में देशद्रोही गतिविधियों के खिलाफ अपनी मुहिम तेज कर दी है। पार्टी विधायक ज्ञानदेव आहूजा ने अपने समर्थकों के साथ विरोध मार्च निकाला। इस मौके पर आहूजा ने कहा कि देशद्रोहियों को गोली मार देनी चाहिए। उन्होंने बायतू विधायक कैलाश चंद्र चौधरी के बयानों का भी समर्थन किया। राष्ट्रवादी शक्तियों को सीधी चुनौती दी है देश के गद्दारों ने और यह नाटक जवाहरलाल नेहरू के उस राष्ट्रद्रोही परिवार के द्वारा 50 साल से चल रहा है। दिल्ली में कांग्रेस की सरकारें थी इसलिए उन गद्दारों के खिलाफ, देशद्रोहियों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो, परंतु हमारे श्रद्धेय नरेंद्र मोदी के आने के बाद और जो कार्रवाई हुई है उस पर तिलमिला उठे हैं राष्ट्रद्रोही कम्युनिस्ट पार्टी के लोग, राष्ट्रद्रोही सीपीएम के लोग और राष्ट्रद्रोही जो कांग्रेस में बैठे हुए वो लोग। चलिए अब आगे बढ़ेंगे और आपको दिखाते हैं दागदार खाकी। चूरू पुलिस पर एक संगीन आरोप लगा है और इस आरोप की तस्दीक कर रहा है एक सीसीटीवी वीडियो। आरोप ये कि अवैध शराब के कारोबार का झूठा मुकदमा दर्ज कराने के लिए चूरू के एएसपी ने खुद शराब के कार्टन होटल के अंदर रखवा दिए और फिर शराब के अवैध कारोबार के आरोप में पुलिस ने एक शख्स को 6 दिन जेल की हवा भी खिला दी। चूरू में खाकी पर लगा दाग, सीसीटीवी फुटेज से उठे सवाल। पुलिस ने होटल में रखवाए शराब के कार्टन, फर्जी आरोप लगाकर की गिरफ्तारी। सीसीटीवी में दिख रही ये तस्वीरें चूरू पुलिस पर सवाल खड़े कर रही हैं। सीसीटीवी फुटेज में शराब का जो कार्टन होटल के टेबल पर लाकर रखा जा रहा है उस कार्टन को होटल में रखवाने का आरोप चूरू के एएसपी केसर सिंह पर लगा है। आरोप यह है कि एएसपी के इशारे पर ही ये कार्टन होटल में रखवाए गए और फिर इस मामले में भीमराज जाट को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया। भीमराज जाट का कहना है कि अगर सीसीटीवी में ये तस्वीरें कैद नहीं होती तो उसे जमानत नहीं मिल पाती। 5 से पेटे लेके अंदर रखी थी गाड़ी में, सीसीटीवी कैमरे में कैद है वो आप देख सकते हो। मेरे को 6 दिन अंदर रहना पड़ा। मैं निकलने के बाद मैं पूरी सीसीटीवी कैमरे फुटेज निकाली हूँ, उसके बाद मैंने कार्रवाई शुरू की है। एएसपी केसर सिंह की होटल पर की गई कार्रवाई सवालों के घेरे में है लेकिन चूरू के एएसपी को अब भी पुलिस की कार्रवाई में खोट नहीं दिखती। वो तो पुलिस की कार्रवाई को अब भी ठीक ठहरा रहे हैं। ऐसे हम कई दिन चिन्हित करके कार्रवाइयां करते हैं और उस दिन काफी कार्रवाइयां हुई थी जिसमें से एक कार्रवाई ये भी थी। तो ये जो इनका कहना है, हालांकि इन्होंने कहीं हमें आके ऑफिशियली कोई ऐसी शिकायत नहीं दी है, पर इसमें जो बात वो बता रहे हैं उसके आधार पर हमने वहाँ पर से कुछ इन्फॉर्मेशन भी मांगी थी कि पूरे कैमरा की हमें रिकॉर्डिंग दें, तो उन्होंने अपने हिसाब से कुछ कुछ काट के उन्होंने कहा कि बस हम इतनी है, हम व्हाट्सएप पर आपको भेजेंगे।
पुलिस खुद पर लगे दाग पर चाहे कितनी सफाई दे दे, लेकिन सीसीटीवी में कैद ये तस्वीरें संदेह पैदा करती हैं। और सवाल भी है, क्यों और किसके इशारे पर पुलिस ने ऐसी कार्रवाई की, और क्या अब पुलिस इस सीसीटीवी फुटेज को झूठा साबित कर पाएगी जिसकी बिना पर आरोपी को जमानत मिल गई। मनोज शर्मा, जी मीडिया, चुरू। आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे रेलवे की। देश भर की निगाहें इस वक्त रेल बजट पर हैं। प्रदेश के लोगों को भी इस रेल बजट से काफी उम्मीदें हैं। रेल बजट को लेकर कैसा है मेवाड़ की जनता का मूड और क्या चाहते हैं लोग, ये रिपोर्ट देखिए। रेल बजट हर साल नई उम्मीदें लेकर आता है। मेवाड़ के लोगों को भी रेल बजट से काफी उम्मीदें हैं। इलाके का हर आम और खास चाहता है कि उदयपुर से नई ट्रेनें चलाई जाएं, ताकि यात्री सुविधा के साथ ही टूरिज्म और हैंडीक्राफ्ट कारोबार को भी फायदा हो सके। उदयपुर अहमदाबाद आमान परिवर्तन को लेकर इलाके के लोगों की बजट पर खास नजर। रेलवे बजट में अमूमन अहमदाबाद लिंक होना चाहिए, अमान परिवर्तन होना चाहिए। रोड के होने से उदयपुर के जितने भी पर्यटक स्थल हैं, और चूंकि अब विश्व में टॉप 10 पर या टॉप 20 पर उदयपुर का नाम आ गया है, इसलिए अपने को कम से कम अमान परिवर्तन के बाद पर्यटक के रूप में रेलवे के ऊपर विशेष में रात्रि गाड़ियाँ चालू होनी चाहिए। सुविधा तो यही है भाई, साफ सुथरी ट्रेनें हो जाए, शौचालय ठीक हो जाए, सीट ठीक हो जाए, स्टॉपेज है वहाँ भाई गंदगी का और का ना हो। रेल बजट से ये आशा है कि यहाँ से जो भी ट्रेनें दिल्ली के लिए और लंबे रूट की जो ट्रेनें, सब में जनरल कोच बढ़ना चाहिए। गरीबों के लिए जनरल कोच और लेडीज जो अकेली सफर करती है उनके लिए लेडीज कोच भी एक और लगना चाहिए। इस सत्र में बजट में ये चाहता हूँ कि जो लॉन्ग डिस्टेंस की ट्रेनें हैं उसमें जनरल बोगीज को बढ़ाया जाए। नहीं, हम तो यही चाहते हैं कि सरकार सेफ्टी पे ध्यान दे और सफाई पे भी ध्यान दे और ट्रेन टाइम से पहुंचे अपनी डेस्टिनेशन पे। सांसद अर्जुन लाल मीणा भी रेल मंत्री से मिलकर इलाके के लोगों की मांगों के बारे में बता चुके हैं। मुलाकात के दौरान रेल मंत्री ने देश के सबसे साफ सुथरे शहर मैसूर को सबसे खूबसूरत शहर उदयपुर से सीधे जोड़ने की इच्छा जताई। मैं समझता हूं कि आने वाला जो 2016 और 17 में हम कंप्लीट कर देंगे, ऐसे मुझे उम्मीद है। और बाकी जो गाड़ियां हमारी पूजा एक्सप्रेस है वो रेगुलर रूप से यहां उदयपुर से चलेगी, जो वैष्णो देवी के दर्शन के लिए, सियालदह एक्सप्रेस है जो हरिद्वार तक जाने के लिए, अन्य गाड़ियां जो इंदौर के लिए है, साउथ इंडिया के लिए जाने के लिए भी गाड़ियां हमें मिलेंगी। पिछले रेल बजट में नाथ द्वारा तक भारत तीर्थ स्पेशल चलाने समेत कई घोषणाएं हुई, लेकिन कोई ठोस कदम नहीं उठाए। लोगों की मांग है कि मेवाड़ एक्सप्रेस को हरिद्वार तक चलाया जाए और पूजा एक्सप्रेस को उदयपुर तक बढ़ाया जाए। एक तो सबसे बड़ी डिमांड जो सब कहते हैं, उदयपुर अहमदाबाद आमान परिवर्तन, वैसे उसका लगभग 300 करोड़ का बजट अपन को अलॉटमेंट हो चुका है, और अभी जब माननीय मुख्यमंत्री यहाँ रही, बजट के मीटिंग हमारी ली, तब भी ये बात उठी थी, और तब यही कहा गया था कि जो काम चल रहा है थोड़ा द्रुत गति से चले, जो जमीन एक्वायर करनी है वह वहाँ बराबर हो नहीं पा रही है, तो उसको राज्य सरकार से सहयोग मांगा गया है। लोगों का कहना है कि नई उम्मीदों के साथ ही पुरानी घोषणाएं भी पूरी की जानी चाहिए। मेवाड़ इलाके में रेल नेटवर्क का विस्तार और अन्य सुविधाएं भी बढ़ाई जानी चाहिए। कपिल श्रीमाली, जी मीडिया, उदयपुर।